अनामिका कौर। आइए नजर डालते हैं अभी तक की खास खबरों पर। मैं हाशिर आफ्ताब, प्रबंधक सचिव शहर जामा मस्जिद शहर ईदगाह। आज किस संबंध में मीटिंग हुई है यहाँ पर? ईदगाह के सिलसिले में आज तामीर की मीटिंग रखी गई थी और ईदगाह हमारी जो है वो 50% पहले बनी हुई थी। फ़र्श को लेकर के ये मीटिंग रखी गई थी। इसमें हमारे इमाम साहब शहर मौलाना इंतखाब साहब, हमारे सलीम भाई पप्पू मेट्रो, हमारे ट्रेजरर अशफाक अहमद साहब और आवाम शहर की तमाम आवाम शहर की मौजूद हैं और जामा मस्जिद के तमाम मुसल्लियान भी मौजूद हैं। तो ईदगाह को लेकर चूँकि ये एक पहली मीटिंग है, इससे पहले भी हम लोगों ने सर्वे किया था। उसमें लगभग टोटल एरिया जो आ रहा है वो लगभग 50,000 स्क्वायर फीट का एरिया है। इसमें 25,000 स्क्वायर फीट की जो ज़मीन है वो कच्ची है। तो उस ज़मीन को कैसे हम लोग पक्का कराएँ और उस फर्श को कैसे बनाएं, उसी से रिलेटेड आज ये मीटिंग हमारे मरकज़ जामा मस्जिद में रखी गई थी और उस पर हम सारे लोगों ने डिस्कस किया है आपस में मिल करके और इंशाअल्लाह बरसात बाद इस काम को शुरू कराया जाएगा। और इस सिलसिले में तमाम बातें भी हुई हैं कि किस तरह से उसको कराना है और एक बजट आ जाए, उसके बाद फिर हम सारे लोग, इमाम साहब हैं, पप्पू भाई हैं, हमारे अशफाक भाई हैं, नदीम भाई हैं, तमाम शहर के मुसल्लियान हैं, जामा मस्जिद के हमारे घर घर के हमारे सारे भाई लोग हैं, उनकी दुआएं हैं, बुज़ुर्गों की दुआएं हैं। तो इसी सिलसिले में हम सब लोगों ने आज बैठ कर के बात की है। आगे फर्दर कुछ होगा तो इंशाअल्लाह उसके बारे में भी बताया जाएगा। बाकी आप इमाम साहब भी आपको कुछ बताएंगे। नाम बताइए। मेरा नाम इंतखाब आलम, इमाम जामा मस्जिद शहर आजमगढ़। आज की जो मीटिंग मुतवल्ली साहब ने बताया ईदगाह के सिलसिले में हुई। ईदगाह में अभी बहुत काम बचा हुआ था, फर्श का काम ख़ास तौर से, और ईदगाह हमारी सड़क के बिल्कुल लेवल में आ गई है। उसको ऊंचे करने के लिए और उसमें बहुत काम करने के लिए आज एक मीटिंग रखी गई है। उसका बजट बनाने की एक बात आई है कि इंजीनियर बजट बनाया जाए और फिर लोगों से, आवाम से के कान में ये बात डाली जाए कि ये काम है, ईदगाह का बहुत बड़ा काम है, इसमें हर आदमी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले और इसमें ताउन करे। इसी सिलसिले में आज एक पहली मीटिंग हुई, फिर आगे बजट आ जाएगा, फिर उसके बारे में फिर आवाम को बताया जाएगा। इसलिए आज ये मीटिंग शहर के आवाम के साथ लोग इकट्ठा हुए और इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और बहुत शौक़ ज़ौक़ के साथ इस काम को आगे बढ़ने की कोशिश करने का इरादा किया।